कुत्ता की टांगे टूट चुकी हेलो है दोस्तों, तो पूंछ कुत्ते में ने चक्का पूंछ पे अपना लगाकर पहिया चलता लगा है। दिया। अब जानवर टेक्नोलॉजी का अरे इस्तेमाल करना वाह, सीख ये चुके हैं। देखो मछली अवध सर की किताब पढ़ रही थी। पढ़े लिखे इसको जानवर भूख कितने लगती है तो एक तेज बटन लग रहे दबाते हैं। ही अनलिमिटेड केंचुआ ये निकलते हैं। देखो, वाह एल्विश भाई से बचने के लिए सांप ने भी पहिया लगा दोस्तों, लिया। वीडियो प्यारा लग रहा है तो लास्ट तक जरूर देखना। मुर्गी जावेद भी अपना घोंसला लेकर कहीं ये भी आ जा देखो सकती मुर्गी है। को, और मुर्गा दाना खाने के लिए भी मशीन का ही वाह इस्तेमाल गजब। करता है। गिलहरी भी अखरोट तोड़ने के मजा लिए आ रहा तो मशीन का वीडियो को इस्तेमाल लाइक कर जरूर रही करना। है। इस कुत्ते को खुजली होती है तो बटन ये दबाते देखो, ही वाह सारी खुजली गजब मिट दोस्तों। जाती है। क्या सोच है रे तेरी। टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है कि जानवर आलसी हो गए हैं। ये भाई साहब तो सबको जगाकर खुद सोने चले जाते हैं।